अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है सारिम इमरान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज एक्सप्लोर विद सारिम। जिन भाइयों ने अभी तक यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज को सब्सक्राइब या फॉलो नहीं किया वो कर लें और उस पर मौजूद पुरानी वीडियोज़ को लाजमी देखें। सामने से अप्रोच कर रही है 45 है पाकिस्तान एक्सप्रेस 9014 GU 40 की लीड पर है। पाकिस्तान एक्सप्रेस रहमिया खान रेलवे स्टेशन से जा चुकी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग का वीडियो। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। फिर किसी नए दिन किसी नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। इजाज़त चाहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग का वीडियो। अल्लाह हाफिज़।